ये देखो आम लगा हुआ है, आम तोड़ के ताजे खाएंगे। तोड़ा जाए आम। ये देखिए आम टूट गया और ये इतने सारे आम लगे हुए हैं बढ़िया गुच्छों में और ये बढ़िया खाई जाइए। फिर धोया जाएगा आम को। ये आम को धो लिया गया बढ़िया पानी में, शुद्ध पानी में, और इसको बढ़िया खाया जाएगा। फ्रेश आम, ताज़ा आम।